एक छोटे से गांव में एक सफेद जायंट बिल्ली रहती थी। वह बहुत बड़ी, प्यारी और नरम फर वाली थी, लेकिन लोग उसके बड़े होने के कारण थोड़ा डरते थे। एक दिन उसने देखा कि छोटा बंदर अपने आंगन में अकेला उदास बैठा है। फिर जानते हो उसके बाद क्या हुआ दोस्तों? पहले आप बताओ, अगर एक तरफ राक्षस हो और दूसरी तरफ आपकी मम्मी हो, अब किसको बचाओगे? माँ को बचाने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, माँ के लिए सब्सक्राइब करने में 1 सेकंड भी नहीं लग जाएगा, जल्दी करो। बिल्ली धीरे धीरे उसके पास गई और बोली, डरो मत, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ। छोटा बंदर पहले थोड़ा हिचकिचाया, लेकिन बिल्ली की प्यारी मुस्कान देखकर वह हंस पड़ा। बिल्ली ने उसे अपने बड़े पंजों से हल्का सा गले लगाया। फिर दोनों ने मिलकर छुपम छुपाई खेली, फूल तोड़े और मजेदार चेहरे बनाए। गांव वाले देखकर हैरान हो गए कि बड़ी बिल्ली और छोटा बंदर कितने अच्छे दोस्त बन गए हैं। और इस तरह सफेद जायंट बिल्ली और छोटा बंदर हमेशा साथ रहते और गांव में खुशी फैलाते।